हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल अंकुर लर्निंग पे। दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी का जो भी टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसमें बहुत सी स्टूडेंट को कुछ एरर आई थी, कुछ दिक्कत आई थी, तो वो उनके लिए री टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल के लिए एक नोटिस जारी किया है। तो देखते हैं वो क्या लिखा है नोटिस में। सबसे पहले आपको आरआरबी अहमदाबाद की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी है। अभी इस पर दे रखा है, बाकी सभी वेबसाइट पर अपडेट हो जाएगा। जिसे आप CN05/2024 यहाँ पे नोटिस रिगार्डिंग ऑप्शन फॉर रीशेड्यूलिंग ऑफ CBTST फॉर कैंडिडेट हु अपीयर्ड इन एग्जाम हेड ऑन 28 दिसंबर 2025 ऑफ CN05/2024 एनटीपीसी ग्रेजुएट, इस पर क्लिक करोगे और यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। मेरे पास पहले से डाउनलोड किया हुआ है और ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करोगे आपके सामने ये नोटिस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे CN05/2024 फॉर रिक्वायरमेंट ऑफ वेरियस पोस्ट ऑफ एनटीपीसी ग्रेजुएट कैटेगरी नोटिस ऑप्शन फॉर रीशेड्यूलिंग ऑफ CBTST फॉर कैंडिडेट हु अपीयर्ड इन एग्जाम हेड ऑन 28 दिसंबर 2025। यानी 28 दिसंबर 2025 को जो कैंडिडेट इस एग्ज़ाम में अपीयर्ड हुए थे उनके लिए ये रीशेड्यूल जारी किया गया है। रिप्रेजेंटेशन हैव बीन रिसीव्ड फ्रॉम मैनी कैंडिडेट, यानी बहुत से कैंडिडेट ने यहाँ से परफॉर्मेंस सही नहीं की थी, उनके लिए उनके पास एक ये आया था, रिप्रेजेंटेशन आया था, तो कंप्लीट नहीं हुए थे प्रोग्राम, इनके बारे में दिया गया है। बाकी यहाँ पे लिखा कि हाउएवर ड्यू टू अबव इश्यू इट हैज़ बीन डिसाइडेड टू गिव ऑप्शन टू कैंडिडेट हु वर प्रेजेंट ड्यूरिंग CBTST कंडक्ट ऑन 28 दिसंबर 2025 टू अपीयर फॉर रीशेड्यूलिंग CBTST। यानी 28 दिसंबर 2025 को जो कैंडिडेट यहाँ पे प्रेजेंट हुए थे उनके लिए नोटिस जारी किया गया है। इफ ए कैंडिडेट ऑप्टेड फॉर रीशेड्यूलिंग CBTST, यानी कैंडिडेट यदि CBTST के लिए रीशेड्यूल चुनता है खुद, तो देन प्रीवियस ट्रांसक्रिप्ट विल नॉट बी एवेलेटेड एंड परफॉर्मेंस इन रीशेड्यूलिंग CBTST। तो जो पहले उसने जो CBTST दिया था उसकी परफॉर्मेंस अभी आगे इवेल्यूएट नहीं की जाएगी। जो आप अभी जो रीशेड्यूल के लिए अपना ऑप्शन चुनोगे वही उसकी परफॉर्मेंस इवेल्यूएट की जाएगी, उसी के आधार पर रिजल्ट दिया जाएगा। एंड अकाउंटेड फॉर इन प्रिपेयरिंग मेरिट लिस्ट ऑफ क्वालिफाइड कैंडिडेट, यानी क्वालिफाइड कैंडिडेट को सिर्फ उसी रिजल्ट के आधार पर दिया जाएगा। सच कैंडिडेट हु वांट टू ऑप्ट फॉर रीशेड्यूलिंग CBTST विल हैव टू लॉग इन टू द लॉगिन पेज फॉर विच लिंक विल बी प्रोवाइडेड सेपरेटली, उनके लिए सेपरेट प्रोवाइडेड लिंक करवा दिया जाएगा। इफ ए कैंडिडेट ऑप्टेड फॉर रीशेड्यूलिंग CBTST and remain absent during rescheduled CBTST, then the candidate will not be marked absent for the CBTST। यदि कैंडिडेट रीशेड्यूल करता है CBTST को, अपनी जो अभी एग्ज़ाम हो गई थी, और उसके बाद में इस एग्ज़ाम में यदि एब्सेंट रहता है तो उससे वो एब्सेंट किया जाएगा। तो प्रीवियस से जो उसकी CBT थी उसके आधार पर रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा, उसे एब्सेंट ही माना जाएगा। यानी चाहिए वो 28 दिसंबर 2025 को उपस्थित हुआ होगा, उसे एब्सेंट ही माना जाएगा। द डेट एंड टाइम ऑफ रीशेड्यूल CBTST विल बी नोटिफाइड इन ड्यू कोर्स। डेट और टाइम है रीशेड्यूल के लिए वो वेबसाइट पे जारी कर दिया जाएगा। बाकी आप इस नोटिस को अपने पढ़ सकते हो पूरा। ये आरआरबी अहमदाबाद की ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया गया है, अभी सभी वेबसाइट पे अपडेट हो जाएगा। ये एक जो भी आपने CBTST कंप्यूटर बेस्ड ये टाइपिंग स्किल टेस्ट दिया है एनटीपीसी ग्रेजुएट का, CN05/2024 की जो रिक्वायरमेंट थी उनके लिए नोटिस था।